अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, एनके टीवी हेल्थ टिप्स बाई नेहा खान में आपका इस्तकबाल है। नाजरीन, आजकल मसरूफियात के बाइस लोग काहली का शिकार हो चुके हैं और नित नए ऐसे तरीके मुतारिफ हो चुके हैं जिनसे काम मिनटों में निमट जाते हैं। माइक्रोवेव का इस्तेमाल अब आहिस्ता आहिस्ता हमारी आदत बन चुकी है। रात का बचा हुआ खाना माइक्रोवेव ओवन से गर्म करना एक आम सी बात है। माइक्रोवेव तवील अरसे से घरों में इस्तेमाल किया जा रहा है। लोग खाना पकाने या खाना गर्म करने के लिए गैस के चूल्हे इस्तेमाल करते हैं और माइक्रोवेव का भी। अमेरिका में की जाने वाली हालिया तहकीक के मुताबिक ये बात साबित हो गई है कि माइक्रोवेव इस्तेमाल करना सेहत के लिए नुकसानदायक है। उनका कहना है कि माइक्रोवेव में जो हिद्दत पैदा होती है उससे ग़िज़ा के सालिमात में बहुत तब्दीली आ जाती है और उस तब्दीली से उसकी ग़िज़ाइयत ज़ाय हो जाती है। इसलिए वो अफराद जो माइक्रोवेव इस्तेमाल करने के आदी हो चुके हैं उन्हें ये मशवरा दिया गया है कि वो माइक्रोवेव इस्तेमाल करने के बजाय अपने ग़िज़ाओं को आम चूल्हे की हल्की आंच पर भाप में गलाएं या तवे पर भून लें। इस सूरत में आप माइक्रोवेव से पहुंचने वाले नुकसानात से महफूज रहेंगे। माइक्रोवेव को जब चलाया जाता है तो उसमें से बरक़ी मक़नातीसी शुआएं खारिज होती हैं। जब हम माइक्रोवेव में कोई खाने की चीज़ गर्म करने या पकाने के लिए रखते हैं तो ये बरक़ी मक़नातीसी शुआएं ग़िज़ा में शामिल हो जाती हैं और ग़िज़ा में ऐसे असरात पैदा कर देती हैं कि उसे खाने से सरतान हो सकता है। माइक्रोवेव में पके हुए खानों को खाने से खून के सुर्ख और सफ़ेद खलियात में कमी हो जाती है और ये कमी उसी बरक़ी मक़नातीसी शुआओं की वजह से होती है। इसके अलावा हम पर गहरी थकन तारी हो सकती है, हमारा सर चकरा सकता है और हमारे दिल की रफ्तार भी मामूल से बढ़ सकती है। माइक्रोवेव इस्तेमाल करते हुए हम ये करते हैं कि जब हमें कोई ग़िज़ा गर्म करनी होती है तो हम प्लास्टिक के बर्तन में डालकर माइक्रोवेव में रख देते हैं, जो एक ख़तरनाक गलती है। प्लास्टिक के बर्तनों में ऐसे कीमियाई अज्जा होते हैं जो मुज़िर सेहत होते हैं और ये अज्जा इस ग़िज़ा में शामिल हो जाते हैं जो इसमें गर्म की जाती है। इसके अलावा प्लास्टिक ज़्यादा गर्मी बर्दाश्त नहीं कर सकता और पिघलने लगता है। तहक़ीक़ में ये बात भी वाज़ेह की गई है कि प्लास्टिक से खारिज होने वाले इन मुज़िर सेहत अज्जा की मक़दार जब जिस्म में बढ़ जाती है तो हसासियत, हाई ब्लड प्रेशर, दिमागी तवाज़ुन में ख़राबी, वज़न का बढ़ना और दिल की बीमारियाँ घेर लेती हैं। इस वजह से तहक़ीक़कारों का मशवरा है कि ना माइक्रोवेव में खाने पकाएं या गर्म किए जाएं और ना इसमें प्लास्टिक का बर्तन रखा जाए। प्लास्टिक के बर्तन तो वैसे भी इस्तेमाल नहीं करने चाहिए क्योंकि तहक़ीक़ात से ये साबित हो चुका है कि ये सेहत के लिए मुज़िर होते हैं। आइंदा जब आपका दिल चाह रहा हो कि गरम गरम पॉपकॉर्न खाए जाएं या चाय या कॉफ़ी पी जाए तो माइक्रोवेव इस्तेमाल करने के बजाय घर में मौजूद आम चूल्हा इस्तेमाल कीजिए। चूल्हे पर पकी हुई या गर्म की हुई ग़िज़ा मुज़िर सेहत नहीं होती है। नाज़रीन, अगर आपको ये हमारी वीडियो पसंद आई तो इसे लाइक और शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें और नए सेहत से मुतल्लिक़ जानकारी हासिल करने के लिए हमारे चैनल एनके टीवी को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। शुक्रिया।